क्या मुनावर फारूकी ने फिर से इल्विश यादव को रोस्ट कर दिया है एंड एक न्यू ई लफड़ा स्टार्ट हो सकता है। वेल गाइस, बेसिकली इनके रिश्ते के बारे में आप लोगों को तो पता ही होगा, काफी अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, बट जब ये लोग सामने से मिलते हैं तो काफी अच्छे तरीके से मिलते हैं, जैसे कि वो क्रिकेट टूर्नामेंट के दौरान मिले। तो कल क्या हुआ था कि समय रैना के ब्रॉडकास्ट चैनल में, जहाँ पर मुनावर भी है, वहाँ पर समय फ्रेंडशिप डे को लेकर एक पोस्ट किए थे। मुनावर को विश करना रह गया एंड नीचे उन्होंने इल्विश यादव एंड मुनावर का ये वाला फोटो डाला गले लगाते हुए। तो उनको मजाक में विश किए हैप्पी फ्रेंडशिप डे भाई, जिस पर रिएक्ट करते हुए मुनावर लिखे ये फादर्स डे पर विश करता रहे, जिस पर समय लिखे ये ग्रुप बंद हो जाएगा कल तक, गुड नाइट। तो मुनावर ने फादर्स डे के बारे में ये जो लिखा वो इनडायरेक्टली थोड़ा सा इल्विश यादव को रोस्ट कर दिए।